समय लाना चाहते हो कि बेटा अपने बाप के सीने में गोली डाले तुम्हारे लिए। लाल किले की तो हालत देखो कि सारे किसान हरियाणा पंजाब के और पूरे देश के मिलकर वहां पहुंचे हैं। आज यहां आज़ाद मैदान में खड़ा होकर आप ये नज़ारा देख रहे हैं चारों तरफ। इसका मतलब ये कि है, ये पहचान है और ये एक सबूत है इस बात का कि पूरे देश का किसान उठ चुका है और ऐसी ताकत से उठा है, और इसलिए उसके आवाज़ में बुलंदी है कि रोक सको तो रोको। अब सरकार को सोचना है कि इनको कैसे रोके। सरकार इनको रोकने के, इनको तोड़ फोड़ करने के, इनके बीच में कुछ गुट बनाने के कोशिश खूब कर लिए, नाकामयाब रहे। अब अगर इनको किसानों को रोकना है तो उनको जुल्म का सहारा लेना पड़ेगा, किसानों के ऊपर ज़बरदस्ती करनी होगी। लेकिन महज ये बात ख्याल में रहे कि जो जुल्म आप किसानों पे करोगे, जिसके तहत करोगे, वो दो ही अंग आपके पास में उपलब्ध है, एक है पुलिस, दूसरी है मिलिट्री। और सरकार को मैं चेतावनी देकर ये बात कहता हूँ कि आप भूलिए मत, इन दोनों संगठनों में किसानों के बच्चे हैं। तो क्या तुम इस भारतवर्ष पर वो समय लाना चाहते हो कि बेटा अपने बाप के सीने में गोली डाले तुम्हारे लिए? बहुत बड़ी अराजकमय बात इस देश में हो जाएगी। सरकार आप पब्लिक की वोटों से बनी हुई सरकार है। अगर आपको अपने सरकारी किरदार का इल्म नहीं आता तो आप छोड़ दीजिए ये सरकार, आपसे चलाना नहीं होगा और किसान अब रुकेगा नहीं। पुलिस की अपनी ड्यूटी है। मैं खुद पुलिस अफसर रह चुका हूँ, 35 साल इस बम्बई शहर में एसीपी था मैं। पुलिस की अपनी ड्यूटी है, करनी पड़ती है। लेकिन टीयर गैस, लाठी चार्ज, पानी छोड़ना यहाँ तक ठीक है, लेकिन अगर इससे भी ये लोग नहीं रुके तो आप क्या करोगे? ये मेरा सवाल है सरकार से। क्या पुलिस को तुम ऐसे बेहुदा आदेश दे पाओगे? इतनी हिम्मत है इस देश को बर्बाद करने की, इतनी हिम्मत तुमने जुटा ली है। सरकार ने अगर सही वक्त पे समझ नहीं लिया और सरकार अगर समझ नहीं गई तो एक बात इशारा ध्यान रखे कि यहाँ पर कई सितम्बर आए, कई सिकंदर होने की बातें कर गए, जमीन में मिल गए, वो सारे जमीन में मिल जाएंगे, लेकिन जो किसान जमीन से उठता है उसको कोई मिटा नहीं सकता।